एक दिन कबूतर, तोता और बिल्ली सोच रहे थे कि गर्मियों में ठंडा आम मिल जाए तो मजा आ जाए। तोता बोला, चलो अपना ही आम का पेड़ लगाते हैं। कबूतर तुरंत बीज ले आया। तीनों ने मिलकर जमीन खोदी, बीज लगाया और रोज पानी देने लगे। तोता गाना गाता, कबूतर पंखों से हवा देता और बिल्ली धूप से बचाने के लिए छोटा छाता पकड़कर खड़ी रहती। कुछ दिनों बाद एक छोटा पौधा निकल आया। तीनों खुशी से कूद पड़े और बोले, ये हमारी दोस्ती का पेड़ है। जब पहला आम लगा तो तीनों ने बांटकर खाया। तोता बोला, मीठा है। कबूतर बोला, ठंडा है। और बिल्ली मुस्कुराई, ये